हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे नॉर्मल लंग्स ऑस्कलेटरी पॉइंट्स के बारे में। 3 भागों में डिवाइड किया गया है, एक एंटीरियर, पोस्टीरियर एंड लेटरल। एंटीरियर में देखते हैं हम सबसे पहले कि सुप्राक्लेविकुलर में रखते हैं, फिर इंफ्राक्लेविकुलर में रखते हैं, फिर सुप्रामेमिलरी एंड इंफ्रामेमिलरी एंड लेटरल में जाते हैं तो लेटरल में रखते हैं सुप्रा एक्सिलरी एंड इंफ्रा एक्सिलरी एंड पोस्टीरियर में रखते हैं तो पोस्टीरियर में सबसे पहले सुप्रा स्कैपुलर एंड इंट्रा स्कैपुलर बोथ साइड एंड इंफ्रा स्कैपुलर। Thanks for watching.